चांदनी, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। चांदनी, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। चांदनी, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, समवन इज़ कॉलिंग यू। चांदनी जी, कृपया अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है आदिल और मैं लेकर आया हूँ चांदनी नाम की रिंगटोन। चांदनी, आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप भी चांदनी नाम की रिंगटोन की तरह अपने नाम का कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं या किसी और नाम का रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को